हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। आज हमने आपको मॉर्निंग का व्यू दिखाने आए, लेकिन वेदर ख़राब होने के कारण हम कुछ भी नहीं दिखा पा रहे हैं आप लोग को। नेक्स्ट टाइम वेदर अच्छा रहा तो आप लोग को अच्छा व्यू दिखाएंगे। यहाँ से कंचनजंगा दिखाई देता है, वो भी नहीं दिखा पाए। नेक्स्ट टाइम आएंगे तो वेदर कंचनजंगा जरूर दिखाएंगे। आज वेदर बहुत ख़राब हो गया है।